मैं तो हूँ बरसात बावली, लड़ूं मैं गुर्राते बादलों से। क्यों बरस रही हूँ आज मैं इतना, क्या पूछा है कभी अपने आप से। हाँ हाँ मानती हूँ बरसना गलत नहीं है, लेकिन इतना कि मानव जीवन परेशान हो ये तो गलत है ना। पर इसके जिम्मेदार मैं नहीं, खुद ये मानव ही है जो प्रकृति से छेड़छाड़ करते हैं, और फिर भोगी तो इसके जानवर भी हैं। मैं तो हूँ बरसात बावली, लड़ूं मैं गुर्राते बादलों से। तो तुम और बनाओ नए उद्योग व कारखाने, बरसों से तुम करते आए हो ऐसा, तब भयभीत क्यों होते हो फिर जब हम करें जैसे को तैसा। तुमने पेड़ों को काटकर पक्षियों से तथा छीना है घर बेजुबां पशुओं से। तुमने तो प्लास्टिक के थैले जो बनाए थे, उन थैलों ने कितने ही जानवर मार गिराए थे। क्या तुमने पूछा खुद से कभी कि बदले में कितने पेड़ लगाए थे। हाँ मैं तो हूँ बरसात बावली, लड़ूं मैं गुर्राते बादलों से। फिर तुम रोते हो कि मैं बेवक्त बरस गई, जिससे तुम्हारी सारी फसल चौपट हो गई। अरे शौक ना चढ़ा है मुझे बेवक्त बरसने का, मगर तुम्हारी इन हरकतों से मैं हूं थक गई। फकत खुशी लाना मेरा मकसद था, मगर तब जब सब कुछ अपनी हद में था। अभी भी वक्त है मेरे पुत्रों, ज्ञान ये फैलाओ सारे संसार में, कि बच्चा हो या नौजवान हो या हो वृद्ध, पेड़ ही पेड़ लगा दो सारे संसार में। तब मैं बरसात बावली समय से बरसूंगी धरती पर, और इस तरह हर पशु पक्षी मनुष्य भी मुस्कुराएगा धरती पर, मनुष्य भी मुस्कुराएगा धरती पर। मैं तो हूँ बरसात बावली, लड़ूं मैं गुर्राते बादलों से। मैं तो हूँ बरसात बावली, लड़ूं मैं गुर्राते बादलों से।